दोस्तों, क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब हम सो रहे होते हैं तब नींद के दौरान हमें छींक नहीं आती है। क्या आपको पता है ऐसा क्यों होता है? चलिए मैं आपको बताती हूँ। दरअसल जब हम जाग रहे होते हैं तब इरिटेटिंग पार्टिकल्स हमारे नाक में मौजूद नर्वस सेल को स्टिमुलेट करते हैं, जिसकी वजह से हमारा माइंड नर्वस सेल को इरिटेटिंग पार्टिकल दूर करने के सिग्नल भेजता है और इसी वजह से ये इरिटेटिंग पार्टिकल छींक के थ्रू बाहर आ जाते हैं। लेकिन जब हम सो रहे होते हैं तब कुछ न्यूरोट्रांसमीटर बंद होने की वजह से हमारा माइंड ये सिग्नल नहीं भेज सकता है, यानी कि उस समय छींक को ट्रिगर करने वाली नसें भी सो रही होती है और इसी वजह से जब हम नींद में होते हैं तब हमें छींक नहीं आती है।